आपके आंख में डालता हूँ, आंख इसे जलेगा नहीं। आंख खुली रखो। इस गुलाब जल से मुंह अच्छा हो जाता है, दाग, सर्कल, झुर्रियाँ, पिंपल सब खत्म हो जाते हैं। बस कैसा लगा? बहुत बढ़िया लगा। इसमें बढ़िया लगा। किसी भी तरह। अब जैसे मैं ये अजवाइन का अर्क बनाता हूँ, ये अजवाइन का अर्क जोड़ों के लिए अच्छा है। अच्छा, ये रात को काका राम राम। राम राम सा। तो कौन कौन सी चीज का अर्क आप निकाल रहे हो वो बताओ एक एक बारीकी से, और उसके क्या क्या फायदे हैं वो बताओ। अर्क घणो बनाऊं, घणो बनाओ, हर चीज रो बनाऊं, सारी चीजा का बताओ। सारी चीजा का बताओ। सारी चीजों रो अर्क बनाऊं। अच्छा, देखो देखो, इधर में ये तुलसी का अर्क ठीक है। है, ये जामुन का अर्क है। तुलसी का अर्क ह्यूमनिटी पावर के लिए। अच्छा मारे घणो कोरियर वे यो अच्छा। पूरा भारत में हैं। और यो जामुन अर्क है, यो डायबिटीज रवाते, डायबिटीज में फायदा करे, घणो फायदो करे। अच्छा। आणि साल में 20 टन गुटली रो अर्क बनायो। अच्छा, पिछले साल आणि साल आई साल 20 टन हाँ। जामुन का अर्क बनाया। अर्क बनायो। अच्छा, जो ये खत्म करो वे, मतलब ये खत्म हो जाएगा। खत्म हो जाएगा। अच्छा हाँ। अच्छा। हैं। अब जो गया साल में 1.5 महीना पहले हमारे खत्म हो गयो, तो फिर क्या किया, जो ऑर्डर आते रहे तो हम कहा भाई 1.5 महीना बाद आएगा, तो भी ग्राहकों ने पैसे डाल दिया। अच्छा, अकाउंट में पैसा डाल दिया। तो नया बनते भेज देना हमारे। तो हमारा नया बनना स्टार्ट हुआ और हम भेजते रहे, और ऑर्डर और आ रहे दूसरे, वो भी लेते रहे। ये जामुन का जामुन का अर्क इतना अच्छा है। ये जामुन की जो शुगर की जो बीमारी होती है, वो जामुन इतना फायदा करता है, इतनी बीमारियों का नाश कर देता हूँ। अच्छा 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 है। और इसके अलावा ये तुलसी हो गया, जामुन हो गया, और अब ये ब्राह्मी और शंख पुष्पी, अच्छा, ये भी मैं अर्क बनाता हूँ। ये अर्क दिमाग के लिए, अच्छा, मगज के लिए। ये मगज को ठंडा रखता है। बच्चों को पिलाओ, जैसे मेरे जैसे बुजुर्ग होंगे, मैं भी 74 का हो गया, अच्छा, तो मेरा दिमाग इससे चलता है। आपका तो खूब चलता है इससे। हाँ। अच्छा, इसी से चलता है। कितनी से मात्रा चलता। में लेते हो इसको आप? ये आप कितना लेते हो आप बताओ। 1 गिलास पानी, 1 गिलास दूध में 2 ढक्कन डाल के पीता हूँ। 1 गिलास दूध में 2 ढक्कन, 2 ढक्कन इस बोतल के। दिन में एक बार रात को सोते समय। इससे मगज ठंडा रहता है, गुस्सा नहीं आता है। अच्छा, हंसना बहुत आता है। तो हंसना आएगा ही। हाँ, और बताओ इसके आगे। हाँ, और बताओ। बस इसका यही दिमाग बढ़ता है, मगज ठंडा रहता है। हाँ, ठीक है। और तो ये, हाँ, एक मैं ये खांसी कप वाला बनाता हूँ। हाँ हाँ, वो आज खत्म हो गया। खांसी कप का जो हल्दी, 10 किलो हल्दी डालता हूँ, 10 किलो अदरक, 10 किलो लहसुन, 10 किलो नीम गिलोय और 10 किलो अरसा के पत्ते। अच्छा, 5 आइटम मिला के मैं कप की दवा बनाता हूँ। अच्छा, जिसको दमा चलता है, दम के लिए। दम जो अच्छे से हॉस्पिटल में दम ठीक नहीं होता है। हाँ, दम के बारे में तो ये कहा होता है कि हाँ, दम के साथ ही दमा जाता है। हाँ, दमा जाता है। तो ये देसी दवाई है। ये क्या कि यहाँ से कफ सब खुल जाता है, ये नाली एकदम क्लियर हो जाती है। अच्छा अच्छा। तो फिर वो दम चलना बंद हो जाता है, क्यों? वो फिर रुकावट नहीं आएगी सांस के। ये दवा बहुत कोरियर होती है मेरे। अच्छा, आप आज अभी है नहीं आपके पास? अभी आज वो खत्म हो गया है। आगे आओ, देखो मैं बताता हूँ, आगे आओ। हाँ हाँ, चलो चलो चलो। खांसी कफ वाली खत्म हो गई। ये एक है। अच्छा, ये खांसी के लिए? हाँ, कफ खांसी के लिए ये एक ही बच्चा है। तो ये कितनी मात्रा में लेना पड़ता है, कैसे लेना ये पड़ता है? जिसको दम चलता है वो रात को 1 कप पानी गर्म करना, उसमें इतना सा अपन जो खाने में नमक डालते हैं इतना सा नमक डालना, और 4 ढक्कन ये। अच्छा, गुनगुना पानी करके पी के सुला दो, उसके बाद पानी नहीं पिलाना। अच्छा, ये 3-4 दिन पिलो, सब कप खुल जाएगा, रेडी हो जाएगा। तो ये गुलाब जल भी आप बनाते हो, ये भी बनाते हो, गुलकंद भी बनाते हो, और क्या क्या? देखो, गुलाब जल जो बनाता हूँ मैं, बहुत अच्छी चीज़ है। ये देखो, मैं आपके आंख में डालता हूँ, आंख इसे जलेगा नहीं। आंख खुली रखो। इस गुलाब जल से मुंह अच्छा हो जाता है, दाग, सर्कल, झुर्रियाँ, पिंपल सब खत्म हो जाते हैं। बस। कैसा लगा? बहुत बढ़िया लगा। इसमें बढ़िया लगा। किसी भी तरह कोई भी जलन नहीं है। जलन नहीं है,
खुशबू कितनी अच्छी है, शानदार शानदार। शानदार। ये कप कहते हैं। इसमें क्या क्या है? इसमें हल्दी है, अदरक है, अड़ूसा है, नीम गिलोय और लहसुन। कोई ना एडिटिंग कर लेंगे। 5 आइटम, हाँ ठीक सही होता, 5 आइटम है हैं। अब जैसे मैं ये अजवाइन का अर्क बनाता हूँ, ये अजवाइन का अर्क जोड़ों के लिए अच्छा है। अच्छा। ये रात को सुबह उठते ही चाय के पहले अपन पानी पीते हैं, उस पानी में 1 गिलास पानी में ये 4 ढक्कन डाल दो। अच्छा। वो पानी पी लिया आपने, ठीक है। उसके बाद चाय दूध पियेंगे तो ये गैस नहीं बनने देगा। अच्छा अच्छा। गैस नहीं बनेगा तो अपने घुटनों में, कमर में, सिर का दर्द, ये गैस जाएगा नहीं तो होगा ही नहीं। और ये रात को यहाँ गले में जो पित्त बनता है ये अजवाइन नहीं बनने देता है। इतनी अच्छी दवा है और गरीबों के लिए अच्छी है। अच्छा। क्योंकि इतने में 750 ग्राम की बोतल बहुत स्ट्रॉन्ग 200 रुपये में देता हूँ। अच्छा, 200 रुपये कीमत है इसकी। ये 200 की कीमत है, पर ये लाखों रुपए का काम निकालती है। इससे घुटने ठीक हो जाते हैं। ये गुलाब जल इसकी कितनी कीमत है? ये 750 200 रुपये का ये भी 200 रुपये ये का। क्या मैं बनाता हूँ, खुद बनाने वाला, खुद की खेती गुलाब की, खुद की लकड़ी, मजदूरी हमें। और बेच भी अपनी जगह पर ही रहे हो। बेशरम में हूँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इसलिए मैं सस्ता देता हूँ। और ये चीज़ सब, और अब मैं आपको ये शरबत बताता हूँ। हाँ हाँ, ये भी बताओ थोड़ा। ये है गुलाब का शरबत। अच्छा। इसमें कलर नहीं, केमिकल नहीं। ये क्या है? वो तो मैं आपको बताऊंगी। ये देखो, ये केसरी इलायची। अच्छा। ये सौंफ का, जो गुजरात में वरियाली कहते हैं, हरियाणा में सौंफ कहते हैं। सौंफ ही कहते हैं। हाँ। ये नागरवेल के जो पत्ते आते हैं मीठे, हाँ, पान, उसका है। ये पान का शरबत पीना चाहिए। अच्छा। ये हार्ट के लिए अच्छा होता है। अच्छा अच्छा। ये हार्ट का ब्लॉक खोल देता है। हार्ट के लिए अच्छा है। अच्छा है, पान अच्छा है, खून पतला कर देता है। और ये वरियाली? वरियाली आपके पेट में अगर जलन है, एसिडिटी हो रही है, मतलब वो छाती में जलन होती है, तो इस वरियाली का आप ये गिलास बना के पी लो तो आपका पेट एकदम ठंडा हो जाएगा। अच्छा अच्छा। हैं। और ये केसर इलायची? ये केसर इलायची ह्यूमिनिटी की, अच्छा। ये ह्यूमिनिटी बढ़ाती है और पीना भी अच्छा लगता है। अच्छा अच्छा। और ये गुलाब का जो शरबत है, ये आपको किसी को दस्त, उल्टी और दस्त में खून जाते हो तो इसकी 2 गिलास बना के पिला दो। अच्छा। उसी वक्त आपको दस्त नहीं आएगी वापस। अच्छा। इतना काम इतना करता काम गुलाब करता है। तो अब सबसे अंत में काका अपना एड्रेस और कॉन्टेक्ट नंबर और बता दो कि कोई भाई आपसे संपर्क करना चाहे तो वो और बताओ। एड्रेस तो फ़ोन नंबर, ये मैं मेरा कार्ड देता हूँ। हाँ, कार्ड दे दो। चलो मैं बोल के और बेटा इसका फोटो ले लो आप, ये दीवार पे ले लेगा एक बार। ये मेरे यहाँ मिलती है चीज़, उसकी रेट कितना ग्राम की, कितनी रेट है, सारा ले ले। हाँ और बेटा हो गया। सब नेचुरल, सब चीज़ें नेचुरल। अगर मैं चला भी गया तो बच्चे को कह रखा कि ये पॉइंट नीचे नहीं उतारा, सब हम तोल के काम करते हैं। अभी भट्टी में फूल भरे हैं तो तोल के भरे हैं, जीरा डाला तो तोल के डाला है, अजवाइन डाला तो भी तोल के डाला है। क्यों? अंदाज से नहीं डालते, अंदाज से डालेंगे तो वो पॉइंट नीचे आ जाएगा। हम ऊपर लेने की कोशिश करें, इसलिए हमारा कोरियर होता है पूरा भारत में। हैं आप तो दोस्तों, इस प्रकार आपको हल्दी घाटी के पास शाहीबाग रोज प्रोडक्शन से यदि ये जो चीज़ें काका ने बताई इनमें से कोई भी अपने घर बैठे मंगाना है, या आप इधर उदयपुर की तरफ घूमने आते हैं तो भी शाहीबाग रोज प्रोडक्शन, ये हल्दी घाटी से निकलते ही आपको सड़क के ऊपर ही बोर्ड लगा हुआ दिखाई दे जाएगा। और साथ में डिस्क्रिप्शन में भी मैं नंबर बता दूंगा और मेरा फोटो लगा हुआ, उन नंबर पर आप संपर्क करके अपने घर बैठे भी मंगा सकते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो भाई बहन पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे, फ्री ऑफ कॉस्ट है। अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान, जय गौ माता। और साथ में ये स्क्रीनशॉट आपको मैं लगा दूंगा ताकि कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको मिल सके।